ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما الحمد لله ہمارا سورۃ الکہف کا گرامیٹیکل انالیسز اور اس کا ترجمہ جاری ہے اور ہم آیت نمبر 19 پر پہنچے ہیں اور آج انشاءاللہ آیت نمبر 19 سے ہم شروع کریں گے. آیت نمبر 19 جو ہے وہ طویل آیت ہے, تو اس کا کچھ حصہ آپ کے سامنے میں نے پہلے وائٹ بورڈ پر لکھا ہے. جی جناب, کون ساتھی ہیں جو شروع کرنا چاہتے ہیں؟ سر میں طاہر انصاری. سر السلام علیکم اللہ وبرکاتہ. طاہر بھائی شروع کر لیجیے, اس کے بعد پھر کسی دوسرے ساتھی سے کرائیں گے ان شاء اللہ. جی طاہر. جی سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین. سر شروع کرنے سے پہلے کہ تھوڑا سا کنیکٹیویٹی بڑی آیت ہے, پوری انشاءاللہ کروں گا, کوشش کروں گا جتنی کر سکوں, لیکن کنیکٹیویٹی میں تھوڑی مدد کیجیے گا. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ. لِيَتَسَاءَلُوا. جی سر, لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ, اور اسی طرح ہم نے انہیں اٹھایا تاکہ وہ باہمی سوال کریں. واو عطف ہے سر, اگر استنافیہ سے استنافیہ. ٹھیک ہے سر, بالکل پچھلی آیت سے. ٹھیک ہے سر, استنافیہ. کاف کذالکہ, کاف جو ہے حرف تشبیہ ہے, حرف جارہ ہے, اور ذالکہ اس میں اشارہ بعید. ٹھیک ہے. اچھا, کاف جو ہے یہ حرف جارہ ہے جس کو ہم حرف تشبیہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کی طرح جو ہوتا ہے کے لیے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم اگر حرف جارہ یا حرف تشبیہ, یعنی حرف جارہ تو ہے ہی یعنی تشبیہ کے لیے استعمال ہوتا ہے, وہ کہہ دیں. ٹھیک ہے, آگے چلیے. ذالکا اس میں اشارہ بعید. ٹھیک ہے, تو اس میں اشارہ جو ہے وہ حالت جر میں ہوگا. سر پہلے تو اسے مبتدا بنائیں گے. جی سر, مبنی ہے, جر میں تو جائے گا کیونکہ مجرور ہو جائے گا سر آگے جا کے. ٹھیک ہے, ابھی اگر مجرور کدا نہیں, ہم اگر ذالکا کی بات کریں, اس پہ حرف جارہ کاف آ گیا نا, تو ذالکا چلا گیا جر میں. ٹھیک ہے جی سر. اچھا, اب جو یہ جو ہے کذالکا, اگر اس کو مرکب جاری مان لیں, تو اب اس کو ذہن میں رکھ کے آپ اس کو کنیکٹ کریے گا. اچھا, کیونکہ مرکب جاری ہو گیا نا. جی سر, اب تو متعلق بنے گا. اب یہ ہاں متعلق بنے گا. چلے آگے چلے. بات متعلق بنے گا. ہاں آگے چلے, پھر دیکھتے ہیں کس کا. بات نہ ہوں, فعل ماضی جمع متکلم, فاعل نحنو اس کے اندر موجود ہے سر. اس کا مادہ ہے با عین سا, با فا سے آیا ہے, فتح یفتح, باسا یبعثو.
बाह ऐन था, बा फा से बाहा या बहासु, ठीक है। तो बाहा से जब हम गर्दान करेंगे माजी की, तो बाहा बहासा बहासु सिवा हो गया, तो ये हो गया माजी जमा मुतकल्लिम। और चूंकि ये पहले और तीसरे के, पहले और चौथे के अलावा सिवा है, तो इसका फाइल लाजमन इसके अंदर है नहीं, ठीक है। आगे जी सर, आगे सर तो ये जुमला फेलिया बन गया सर, जुमला फेलिया हो गया, ठीक है। अब अगर सर पीछे से कनेक्ट करें या पूरा कंप्लीट कर लें पहले इसको? असल में जो पीछे वाला हिस्सा है ना कदाली का जो है, जी सर, ठीक है, इसका जो कनेक्शन है ना असल इसको, यानी हम मुतालिक किसका बनाएंगे, ये सवाल है कि वह कदाली का जो है, कदाली का जो है इसको मुतालिक हम किसका बनाएंगे। तो इसके बारे में जो राय है ना वो ये है कि ये मुतालिक है एक महजूफ मफूल मुचलक का, ठीक है जी। ये मुतालिक है एक महजूफ मफूल मुचलक का, ठीक है, एक मफूल मुतलक है। हाँ जी, वो क्या सर, वो क्या होगा जिसका मतलब? हाँ अच्छा, अब जो है इसमें ये कहा गया है कि ये मफूल मुतलक है और किसका है। देखें अब अगर हम इसका तर्जुमा करें ना वह कदालिका का, तो इसका तर्जुमा क्या था, और इसी तरह, ठीक है जी, और इसी तरह ये तर्जुमा होता है इसका। तो इसका माना यहाँ पे इस आयत मुबारका में ये है कि जिस तरह हमने उनको सुलाया, जो अभी वाकया बयान हुआ है पिछली आयत में जिसका हमने एनालिसिस किया पिछले हफ्ते तक, तो जिस तरह अल्लाह ताला ने उनको उस गार में सुलाया उसी तरह हमने उनको उठा खड़ा किया, ठीक है। तो इसमें जो ग्रामर वाले उन्होंने अपनी आरा दी है कि यहाँ पे जो है वो जो ये किसका इसका जो महजूफ है, उन्होंने जैसे मैंने आपको उर्दू में बताया, आप तराजिम भी देखेंगे आपको इसी तरह या तफसीर में आपको इसी तरह मिलेगा कि जिस तरह हमने उनको सुलाया, ठीक है, इसको इस तरह से बयान किया गया है। तो इसको अरबिक में भी उन्होंने इसी तरह जो है वो बयान किया है ग्रामर वालों ने, अरबिक जुमला बना के, ठीक है जी, जैसे हम कह रहे हैं जी। जी सर, एक मैं गुजारिश करना चाहता हूँ सर, इसको अगर मैंने दूसरी तरीके से भी कंस्ट्रक्ट किया था शायद गलती की हो, करेक्शन कीजिएगा। अगर हम काफ को फिलहाल छोड़ दें सर, जालिका बास नाहुम लतसालू बई नाहुम लियतसालू बई नाहुम, तो जालिका को अगर हम मुब्तदा बनाएं और उसकी खबर बास नाहुम लियतसालू बई नाहुम करके इसको बना के फिर उसके मजरूर करें, ऐसा हो सकता है सर? ऐसा नहीं हो सकता ना भाई, क्योंकि जालिका को आप काफ से कैसे अलग करेंगे, जालिका तो मजरूर है ना, तो मजरूर मुब्तदा कैसे बनेगा। ठीक है सर, नहीं मैंने सर इसीलिए मैंने वो अपनी मैंने बना के देखा था शायद इस तरह भी एक कंस्ट्रक्शन हो जाए, और फिर उसको पूरे को मजरूर कर दिया था सर काफ के साथ जुमले। नहीं ऐसे थोड़ी होता है कि पूरे जुमले के ऊपर जो है हरफ जा रहा है और पूरे जुमले को मजरूर कर दे, ऐसा तो हमने कभी भी नहीं पढ़ा और ऐसा हो भी नहीं सकता। ठीक है सर, ठीक है, मैं सर जो हरफे जा रहा है वो वर्ड के ऊपर आता है और वर्ड को ही मजरूर करता है, पूरे जुमले को नहीं करता, ठीक है। तो अच्छा, तो ग्रामर वालों ने जो कहा कि यहाँ पे महसूफ जो हो सकता है कमा अनम नाहुम तिल्क नौमता, जैसे हमने उनको सुला दिया इस नींद, कदालिका बअथनाहुम, उसी तरह हमने उनको उठाया। तो इस तरह से जैसे हम उर्दू में कह रहे हैं वैसे ही अरेबिक में भी है, ठीक है जनाब, आगे चलिए। अच्छा जी सर, उसके बाद लाम आ गया, लाम तालील भी कहते हैं इसको, लाम कई भी कहते हैं, मजारे को खफीफ कर देता है। आगे यतसालू फेल फेल मदारे जमा मुजक्कर गायब, सही, बस अब लाम तालील और इसका मादा है सर
फेमस तसाला या तसालु बाब तफाउल से आया है, सीन हमजा लाम। देखें ये है, इसका मादा है सीन हमजा और लाम, ठीक है। तो अब सीन हमजा और लाम अगर इसका मादा है तो आप इसको कह रहे हैं कि बाब तफाउल, तो बाब तफाउल से पहला पहला सीगा बनेगा तसालु, तो यानी बहम सवाल करना, यानी आपस में पूछ गछ, एक दूसरे से जो सवाल किए जाते हैं ना, यानी आपस में डिस्कशन करना। तो यतसालूना, ठीक है, ये अम्मा यतसालून के शुरू में हमने पढ़ा था, सूरह नबा के शुरू में, ठीक है जी। तो यहाँ पे नून हज़फ हो गया लाम कई की वजह से। अच्छा, अब लामे कई से हम इसकी कंस्ट्रक्शन तो आपने सही बताई है, लेकिन अगर इसको हम लामे कई लिख देंगे ना तो फिर इसको पीछे से जोड़ने में हमें दिक्कत हो जाएगी। तो लामे कई असल में है तो लामे जा रही ना, ठीक है जी, बिल्कुल सर। हाँ जी, और इसके लामे जारा के बाद एक अन जो है वो महजूफ होता है, ठीक है, अन सर, बिल्कुल सर। हाँ जी, हाँ, ठीक है। और अन जो है ये अन मजदरिया होता है, सही है जी। और यतसालू जैसे अभी आपने हमें बताया मुदारे जमा मुदक्कर गायब का सीगा है, ठीक है जी। और इसका जो फाइल है वो लाजमन हम इसके अंदर होगा, ठीक है। और ये जो है जमा मुज़क्कर गायब का जो सीगा है ये अन की वजह से मंसूब है नसब में, ठीक है जी, इसीलिए इसकी नून गिरी भी। अच्छा, तो और इसका फाइल जो है वो हम इसके अंदर हो गया। अब यतसालू जो है इसको हम अन के साथ मिला के मजदर मौवल बना के आप इसको, यानी तावील की व मुफरत की तावील में लेकर आप इसको मजरूर कह देंगे, ठीक है जी। और लामे जारा के साथ मिलकर ये मुतालिक हो जाएगा फेल बअसना, ठीक है जी, बात सुना के, बिल्कुल सर, सही। आगे सर, मुदाफ मुदाफ इले ये मफूल बन जाएगा यतसालू के लिए। कौन सा मफूल? मफूल वही सर, नहीं सवाल, वो आपस में सवाल करें, बैनहुम आपस में, हाँ वो तो सही है, लेकिन बैना, ठीक है, दरमियान, बैना यानी, हाँ दरमियान, बैना जो है ये जर्फ है, ठीक है, और ये जर्फ मकान है, बैना जो है ना जर्फ है, यानी उनके दरमियान, ठीक है जी, आपस में, जी बिल्कुल। तो ये जर्फ मकान है, हम जो है ये इसका मुदाफिल हो जाएगा, यानी ये जर में कंसिडर किया जाएगा, तो आप इसको मफूल फी ही कह देंगे, मफूल तो ठीक है लेकिन मफूल भी नहीं, मफूल फी ही चलेंगे। अब इसको जोड़ लीजिए सर, तो ये इसको इस तरह कहें कि मुतालिक तो वो तो हो गया, उसके बाद जुमला बास ना हम जुमला फेलिया उसके और उसके बाद लियतसालू अगेन मुतालिक हो गया बासना के और बैनहुम भी मफूल होके ये सारा जुमला फेलिया बन गया था। बिल्कुल, बास ना हम लियतसालू बैनहुम फेल अपने फाइल अपने मफूल अपने मुतालिक और अपने मफूल फी के साथ मिलके पूरा जुमला फेलिया हो गया, ठीक है जनाब। अब इसका तर्जुमा कर दीजिए, वकजालिक इसका तर्जुमा हो जाएगा वकजालिका, और इसी तरह बासनाहुम हमने इन्हें दोबारा उठाया लतसालू ताकि वो एक दूसरे से सवाल करें, बैनहुम आपस में, यानी आपस में वो एक दूसरे से सवाल करें। चलिए जी, अब उन्होंने क्या सवाल किया, आगे चलिए। काला कायलुम मिनहुम कम लबिस्तुम, कोई दूसरे साथी कुछ कह रहे हैं जी? सर मैं ये पूछा था ये बास ना हूं और लिया था सालू, ये दोनों जुमला फेलिया हम इनको ले रहे हैं या डिफरेंट लिया है? नहीं, बास ना हूं तो जुमला फेलिया है और यता सा अलू भी जुमला फेलिया है, लेकिन यता सा अलू जो जुमला फेलिया है उसको हमने अन के साथ मिलाकर मजदर मौवल में उसको मजदर की तावील में यानी मुफरत की तावील कर लिया हमने उसको, और वो मुफरत की तावील में होके जो है वो लामे जारा के लिए मजरूर हो गया, ठीक है जी। तो लामे जारा के साथ ली अता सा अलू जो है वो तो मुतालिक ही बन सकता है ना, फिर मुतालिक किसका बनेगा? जी قال قائل منهم كم لبستم, قال سر فعل فعل ماضی واحد مذکر غائب قاف واو لام باب نون قولا يقولو سے قالا يقولو, सही, अजवाफ की तब्दीलियों के बाद पाला पहला सीगा है, फेले माजी है, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, ठीक है जी। तो पाला जो है वो फेले माजी वाहिद मुजक्कर गायब, सही, फेले माजी वाहिद मुजक्कर गायब हो गया, यस आगे जी। काला आता है तो उसके बाद उसका मफूला आता है, वो है कायलुम मिनहुम लम
कम लबिस्तुम, तो कायलुन जो है सर इसको हम ये मजदर है, इसमें इसमें फाइल कहेंगे सर इसको कायलुन, या फाइल कहेंगे इसका काला का? हाँ ये जो है ना फाइल है इसका, लेकिन फाइल तो है लेकिन ये जो वर्ड है ये स्मॉल फाइल है, दोनों बातें सही जी सर बिल्कुल ठीक है सर। मजदर जो है हाँ जी फाइलुन के वजन पे है तो ये हो गया कायलुन, इसका ये इसमें इसमें स्मॉल फाइल है लेकिन यहाँ पे फाइल बना है, ठीक है जी जी ना कौला कहा फाइलुन एक कहने वाले ने, एक कहने वाले ने बिल्कुल, ये सर कहने वाला जो है स्मॉल फाइल है लेकिन यहाँ पे फाइल के सूरत में आ रहा है बिल्कुल, यानी किसने कहा है एक कहने वाले ने। चलिए जी आगे मिनहुम जार मजरूर मुतालिक हो जाएगा सर काला, ठीक है जार व मजरूर जो है ये मुतालिक हो गया, ठीक है आगे सर कम लबिस्तुम, कम जो है सर इसमें इस्तफाम है सर, सही है लबिस्तुम में। अच्छा ये इसमें इस्तफाम है, इसको क्या बनाएंगे फिर? हाँ देखिए इसमें इस्तफाम, हाँ जी इसमें इस्तफाम जो है वो कुछ ना कुछ बनता है, ठीक है तो एक सादी सी तरकीब जो जहन में आती है, सादी बिल्कुल सादी सी तरकीब वही आती है कि इसमें इसमें इस्तफाम जो है वो तो इस्म होता है ना तो मुब्तदा बन सकता है, तो अगर इसको हम मुब्तदा बना दें और लबिस्तुम जो है उसको जुमला फेलिया की इसकी खबर बना दें तो ये बिल्कुल सादी सी तरकीब है, लेकिन असलन ये तरकीब नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो है ना कम वो कोई सिर्फ यानी गिनती के लिए तो आया है लेकिन दिनों की गिनती के लिए आया है, ठीक है जी जी सर, यानी असल में उन्होंने ये पूछा था, उन्होंने नहीं पूछा था तुम कि कितने ठहरे रहे, अब कितने क्या, ठीक है जी कितने दिन दिन तुम दिन हाँ जी यानी तुम कितने दिन सोते रहे इस हालत में कितने दिन रहे, ठीक है जी तो अब यहाँ पे इसमें इस्तफहाम जो है ना इसके बाद यौमन जो है ना वो महजूफ है कम के बाद, ठीक है यौमन जो है ये महजूफ है, हाँ जी ये महजूफ है और अब ये इसमें इस्तफहाम जो है ना, अच्छा यौमन जो है ना ये गिनती हमने अभी तक इसको डिटेल में नहीं देखा है कि अरबिक में जो गिनती है, ये भी टॉपिक इंशाल्लाह किसी दिन हम लेंगे और इसको डिटेल में देखेंगे गिनती किस तरीके से उसकी तरकीब क्या होती है, तो गिनती जो है ना ये कम तो इस्तफाम हो गया, ठीक है यौमन जो महजूफ है ना ये इसका तमयीज है, ठीक है गिनती में तमयीज आता है आगे और जो कम है फिर इसको आप फिर आप ज़र्फ कह देंगे कि ये गिनती यानी दिन के लिए आ रहा है ना कितने दिन, तो ये कम जो है ये ज़र्फ हो जाएगा, ठीक हो गया और आगे जो यौमन महजूफ है ये उसका तमयीज है इसीलिए हालत नसब में हमने इसको महजूफ लिया है, ठीक है जी तो आप इसको जर्फ कहेंगे कम को। अब आगे चलिए इस्तफामिया है और जर्फ है जी सर बिस्तुम, ठीक है सर आगे बिस्तुम फेल माजी जमा मुजक्कर हाजिर फाइल अंतुम इसका अंदर मौजूद है सर, आप कह रहे हैं बिस्तुम तो लाम को आपने अलग क्यों कर दिया इससे, सॉरी सर माजर चाहता हूँ लबिस लबिस है लबिसा वर्ड है बेसिकली, हाँ जी लबिसा ठीक है बा मादा है लाम बा और सा जी सर, ठीक है लाम बा और सा मादा है लबिसा यल बसु शायद बाप सीन से आते हैं, ठीक है जी बाप सीन चले तो लबिसा जो है लबिसा से जब गर्दान करेंगे तो लबिस तुम जो है वो कौन सा सीगा बना माजी का, जमा मुजक्कर हाजिर सर अंतुम फाइल इसके अंदर है सर, सही है जमा मुजक्कर हाजिर और इसका फाइल अंतुम जो है वो इसके अंदर मौजूद है, ठीक हो गया जी तो कम जो है वो ज़र्फ़ है तो इसको हम मुतालिक ही बनाते हैं, चले आगे अब इसका तर्जुमा कर लीजिए क़ाला क़ाइलुन मिनहुम कम लबिस्तुम, क़ाला क़ाइलुन कहा एक कहने वाले ने मिनहुम उनमें से कम लबिस्तुम तुम कितने ठहरे रहे, कितनी मुद्दत कितने दिन तुम ठहरे रहे सही, यानी उन्होंने सवाल किया जब वो सोके उठे अल्लाह ताला ने उनको नींद से उठा दिया तो उन्होंने सवाल किया आपस में कि तुम इस हालत में कितनी अरसे ठहरे रहे यानी तुम कितने दिन सोए, तो उन्होंने क्या कहा आगे चलिए कालू लबिसना यौमन औ बाद यौम, हाँ जी बहुत आसान है जमा यस आगे चलिए माजी जमा मुजक्कर गायब लबिसना वही मादा है सीगा बदल गया जमा मुतकल्लम का सीगा आ गया सर, सही आखिरी सीगा आ गया और आखिरी सीगा हो गया लबिसना लबिसना तो कालू जो है ये
माजी जम मुज़क्कर गायब, इसका जो फाइल है वो होम, जी सर ठीक है, और आगे उसका मकूला आ गया लबिसना यौमन औ बाद यौम, यौम फिर तो लबिसना जो है फेल माजी, हाँ जी ये भी फेल माजी है, जमा मुतकल्लम, जमा मुतकल्लम जी सर ठीक है जी, यौमन अच्छा। एक दिन, और यानी ये का जो फाइल है वो नहनु हो गया ठीक है जी सर, यौमन हाजी यौमन हाजी क्या लेंगे यौमन, जैसे आपने सर पहले पीछे बताया तो इसको फिर जर्फ लेंगे यौमन, हाँ जी बिल्कुल जर्फ है जी सही, कौन सा जर्फ है मकान जमान, एक दिन जमान सॉरी जमान दिन जमाने को बता जी जमान ठीक है सर सही है, आओ आओ हर्फ अत्फ है सर ठीक है, या के लिए आता है इंग्लिश वाले और के लिए सर, यस जी सर, बाद यौम मुदाफ मुदाफ इले ठीक है, ये सर इसको फिर मातूफ मफूल बना ले यौमन पे जो है मातूफ हो गया ठीक है जी, जी अतफ और मातूफ मिलकर यानी यौमन औ बाद यौमिन, ये मिलकर जो है वो ज़र्फ हो गए लबिसना के लिए, या आप इसको मफूल फी ही भी कह सकते हैं, ज़र्फ तो मफूल फी कहते हैं ना जी बिल्कुल, तो मफूल फी हो गया ज़र्फ लबिसना के लिए, तो औलू के लिए जो है ये लबिसना यौमन औ बादा यौम ये पूरा क्या बन गया मकूला, मकूल ठीक है जी, मकूलुल कौल कहते हैं हम इसको, यानी ये मफूल है असल में कालू का, मफूल भी ठीक है, लेकिन उसको कालू जब पला आता है तो फिर मफूल कहा जाता है, मफूल नहीं कहते ठीक है जनाब, कालू लबिसना यौमन औ बादा यौम क्या कहा उन्होंने, पालू उन्होंने कहा लबिसना हम ठहरे हैं यौमन एक दिन औ या बाद यौमिन दिन का कुछ हिस्सा, बाद यौमिन कुछ दिन के लिए यानी बिल्कुल ठीक है जी ठीक है, तो उन्होंने कहा कि हम ठहरे यौमन एक दिन औ बाद यौम या दिन का कुछ हिस्सा, जब वो उठे तो ये सूरतुल कहफ में ही हम इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे कि वो 309 साल जो है सोए थे, अल्लाह ताला ने उनको 309 साल सुलाया था, 309 साल बाद जब वो उठे हैं तो वो वैसी हालत में थे जैसे हम रात में सोते हैं सुबह उठते हैं तो हमारी हालत वैसी ही होती है, सही कभी ऐसा नहीं हुआ कि रात में कोई सोया सुबह उठा तो वो अचानक से उसके बाल सफ़ेद हो गए या कुछ उसमें ऐसी तब्दीली आ गई कि उसे पहचान में ही नहीं आए, वो ऐसा कुछ नहीं होता, जैसे रात में सोते हैं वैसे अल्हम्दुलिल्लाह हम सुबह में उठ जाते हैं, तो वो 309 साल बाद भी वैसे ही उठे, तो जब उन्होंने अपनी वो हालत देखी तो उन्होंने कहा अच्छा, और ये भी मुफस्सरीन ने बताया है बयान किया है कि वो जब सोए थे तो सुबह का कुछ वक्त था और जब उठे हैं तो कुछ शाम या रात के करीब का कुछ वक्त था, तो जब वो उठे हैं तो अब उन्होंने जब देखा तो उनको लगा कुछ या तो एक दिन सो गए हैं या फिर दिन भी पूरा नहीं सोए, सुबह उठे सोए थे और शाम में उठ गए, दिन का एक हिस्सा सोए हैं बस, क्योंकि उनकी जो हालत थी वो बिल्कुल वैसी थी जैसे वो सोए थे। अच्छा फिर लेकिन उनको ये एहसास तो था कि हम लोग यानी एग्जैक्टली कितना सोए कुछ वाजे नहीं है कि हो सकता है एक दिन सो गए अगले दिन जाके उठे, हो सकता है पूरा दिन भी नहीं सोए, तो फिर आगे उन्होंने फाइनली इस मामले को अपने रब के हवाले कर दिया, और आयत का अगला हिस्सा जो है वो क्या है ताहिर भाई कंटिन्यू कीजिए, पालू रब्बुकुम अलमु बिमा लबिस्तुम, कालू फेले यानी उन्होंने कहा तुम्हारा रब, अच्छा चले सर, कालू फेले माजी जमा मुज़क्कर गायब पहले किया है, रबों को मुदाफ मुदाफिले होके ठीक है, क्या तरकीब है अच्छा क्या लें? अच्छा सर मुदाफ मुदाफिले को अगर हम इसको जुमला फेलिया बना के रबोकुम को अलहदा करके मुब्तदा बना सकते हैं या इसका मफूल बना लें सर इसको, बिल्कुल बिल्कुल मुब्तदा है यस ठीक है जी, अब आगे जुमला बनेगा ना पूरा ठीक है सर, जो मकुलुल कौल होगा जी जी रब जी सर रब को मुदाफ मुदाफिल हो के आलमु इसमें तब्दील का सीगा है सर, अफलू के वजन पे सबसे यानी ठीक है सर, ज्यादा जानने वाला जानने वाला अफलू के वजन पे आलम इसमें तब्दील यानी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव के लिए, यहां पे सुपरलेटिव के लिए अफलू आलमु सबसे ज्यादा जानने वाला ठीक है, तो इसमें तब्दील का सीगा होके खबर हो गया,
खबर हो गया, मुब्तदा प्लस खबर, ये दोनों मिलके जो है फेल के लिए जो है सर इसको आगे मिला, बिमा लबिस्तुम, बिमा सर बाहर से जा रहा हो गया, मा इसमें मौसूल है, आगे लबिस्तुम है अगेन जो फेल माजी जमा मुजक्कर हाजिर, ये सिला बन जाएगा इसमें मौसूल के लिए, और सिला मौसूल मिलके मजरूर, जी सर सिला और मौसूल मिलके मजरूर हो जाएंगे जारा के लिए। ठीक है, और जार और मजूर को मिला के क्या बनाएंगे? ये मुतालिक हो जाएंगे सर, ये मुतालिक खबर हो जाएंगे, जुमला इसमें है। जी सर, जी सर, खबर मुतालिक आला। ठीक है जी, अब मुब्तदा खबर मुतालिक खबर मिल गया, जुमला इसमें हो गया, क्या बनेगा? ये मफूल बन जाएगा सर फेल के लिए, कालू के लिए। हाँ, मफूल उल कौल या मफूल भी जैसे हमने अभी डिस्कस किया, तो यहाँ पे जुमला इसमिया जो है वो बन के मफूल कौल बना, और यहाँ पे लबिस्ना से जो है जुमला फेलिया बना था वो मिलकर मकुल कॉल बना था। ठीक हो गया जी, माशाल्लाह, एक्सेलेंट। चलिए जी, इसकी एक स्लाइड ले लेते हैं। कामरान है हमारे साथ? जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अल्लाह बरकातहू व बरकातहू अल्लाह भाई। इस साथी का कोई सवाल है या कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं? और सर इसकी ट्रांसलेशन ये हो गई, कालू उन्होंने कहा रब्बुकुम तुम्हारा रब, आलमु बहुत सबसे ज्यादा खूब जानता है, बिमा लबिस्तुम जितना अरसा तुम ठहरे रहे, यानी जितना तुम ठहरे रहे। बिल्कुल, तो यानी उन्होंने अपना मामला इस सवाल का रब के सुपुर्द कर दिया कि रब ही जानता है बेहतरीन कि आखिर तुम कितने अरसे इसमें ठहरे रहे हो, कितना अरसा सोए हो। अच्छा जी, अब जो है जैसे कि जब इंसान नींद से बेदार होता है तो सबसे पहले उस और उन्होंने कुछ खाने पीने के बारे में सोचा है, तो क्या कहा उन्होंने, मैं लिख लेता हूं, मुझे थोड़ा सा दो मिनट दे दीजिए। जी सर, माशाल्लाह काफी बड़ी आयत है। फब आंसू
فبعثوا عهدكم بوريقكم هذه الى المدينه. यहां तक सर एक पार्ट करूंगा फिर उसके आगे करूंगा सर जी. बस फबासु, फबासु, फा जो है इसको सर यहाँ पे अत्फ लें या अगेन इस तनाफिया नई बात शुरू हो रही है? नहीं, इसको अत्फ ले लीजिए क्योंकि अभी वो बात कर रहे हैं आपस में. ठीक है. अच्छा अच्छा ठीक है. फा अत्फ हो गया सर. और अगेन बासा या असु से ये फेल अमर है बेसिकली. सही है. फेल अमर जमा मुजक्कर हाजिर. फेल अमर का तरीकाकार यह है कि मुदारिम का हाजिर के छह सीगों का बनता है. तो ये ठीक है सर. ये जमा मुजक्कर का सीगा है. तब असूना तो इसका तरीकाकार यह है कि सबसे पहले अपना मदारे को अखफ कर दें, तब असू हो जाएगा, तब असूना से तब असू हो जाएगा सर. फिर अलामत मदारे को हटा दें तो अगर सीगा पढ़ा जा रहा है तो ठीक है, वरना इस पे जो है ना हमदतुल वसल लगाएं और उस पे हरकत जो है ऐन कलमे के हिसाब से अगर पेश है तो पेश लगा दें, अगर फतह और कसरा है तो फतह लगा दें. ओ बासु. ठीक है जी. करेक्ट. ठीक. और हमें पता है हमजतुल वसल है तो चूंकि यहाँ फा है पीछे तो अब हमजतुल वसल लिखा तो जाएगा, उसके ऊपर एक सौद भी मिलेगी लेकिन पढ़ा नहीं जाएगा. तो फबासु. जी जना. बस तुम भेजो अहदकुम अपने में से एक. मुदाफ मुदाफ इले हो गया सर. ये फाइल क्या है? फबासु का अंतुम. अंतुम सर हाजिर का. ठीक है सर. और सर आगे अहदकुम ये मिलके जो मुदाफ मुदाफ इले हो मफूल हो जाएगा सर. ये सही है. अहदुकुम यानी तुम में से एक और चूंकि मफूल है तो अहदकुम हो गया. जी सर. जो मुदाफ है वो नसब में है. नसब में मफूल जी. आगे आगे सर बा हरफे हरफे जा रहा है सर. मुनव्वर साहब कुछ कह रहे हैं सर? मैं ये कहता हूं ये जो हमने फबसु लिया है ये हमने फा से लिया है. बासा यबासु तो हमजतुल वसल जो है इसमें जेर आएगी. इबअथ. सही है. इबअथ टू उड. सही बिल्कुल. जी साहब. जी सर. आगे है सर मुदाफ रकी का. बेसिकली रकी को रकी वरी का है बेसिकली. ये बाहर पे जार की वजह से वरीकी हो गया और आगे हुम जो है ये मुदाफ और मुदाफ इलैह होके मजरूर हो जाएगा जारा के लिए सर. कंस्ट्रक्शन इस तरह बनेगी इसकी. बा जो है हरफे जारा है. वरीकुन. ठीक है जी. ये चांदी के सिक्के को या चांदी को कहते हैं. ठीक है जी. वरीकुन तो यहाँ पे वरीकुन जो है वो क्योंकि मुदाफ है तो इसका एराब हल्का हो गया. कुम जो है तुम्हारा सिक्का या तुम्हारी चांदी तो मदाफ इलाय हो गया तो क्या बन गया? वरीकुकुम. अब चूंकि इस पे जारा आ गया है तो जो मदाफ है वो जर में चला गया. वरीकुकुम तो मजरूर हो गया. जार और मजरूर मिलकर मुतालिक हो गए. जी जनाब. आगे आगे सर हाजही. हाजही इसमें इशारा इलल मदीनती. अगेन कंस्ट्रक्शन आ गई. जार मजरूर मुतालिक. अच्छा ये हाजी को जोड़ेंगे किसकी तरफ है इशारा? हाँ सर हाजे ही चांद के सिक्के साथ शहर की तरफ या इलल मदीनती यानी ये शहर की तरफ है सर. नहीं चांदी की तरफ है. चांदी की चांदी की तरफ. हाँ सही थी. यानी उन्होंने कहा कि इस चांदी के तुम्हारे सिक्का. ठीक है जी. तो इशारा किसकी तरफ हुआ? मुदाफ की तरफ हुआ. मुदाफ इलाही की तरफ हुआ. ये मुदाफ की तरफ है. मुदाफ की तरफ है. ठीक है. इशारा इला मुदाफ भी वराफी. ठीक है जी. तो मुरक्कब इजाफी में इशारे का इस्तेमाल वाला टॉपिक है ये. ठीक है. जिसके हमने मिसालें क्या क्या देखी थी? हमने देखी थी फमीसी हादा. ठीक है जी. मेरी ये कमीज यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था. इसी तरह हमने क्या देखी थी और मिसाल? हमने कहा था कि कबीरुकुम हादा. ठीक है जी. कबीरुहुम हादा.
सैयद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था। तो इसकी हमने मिसालें देखी थी, ये मुदाफ की तरफ जब इशारा होता है तो दरमियान में नहीं आता, आखिर में आता है इशारा, ठीक है, यानी मुदाफ मुदाफ इलैह पहले आ जाता है और इशारा आखिर में आता है। अगर ये इशारा मुदाफ इलैह की तरफ हो, ठीक है जी, तो फिर ये दरमियान में आता है मुदाफ मुदाफ इलैह, रब्बा हाज़ल बैत, ठीक है जी, तो वहां बैत की तरफ है जो मुदाफ इलैह की तरफ है, तो इशारा फिर मुदाफ मुदाफ इलैह के दरमियान आता है। आगे चलिए जनाब। अच्छा सर, इसको फिर अच्छा। को हम क्या कहेंगे यहाँ पे? मैंने एक तरकीब, ये इशारा इला मुदाफ है। अच्छा, मैंने एक तरकीब देखी थी, उसमें ये सिफत बताई गई थी वरे के। हाँ देखें, वो जो क्या कहते हैं, ये जो मरकब, ये जो इशारे वाली तरकीब है ना, इसको दूसरे तरीके से भी किया जाता है, ठीक है, वो उसको इवन जो इशारा और मुशारा इला हम पढ़ते ना, उसको भी वो नहीं लेते, तो कुछ बदल बना के करते हैं, ठीक है, तो आप इसको इशारा इला मुदाफ बनाइए जिस तरह से हमने पढ़ा, ठीक है, ठीक है। चलिए जी आगे चलिए। सर आगे है इलल मदीनती, ठीक है, तो आसान सा जार और मजरूर हो गया, जार और मुतालिफ हो गया सर, ठीक है। ये सर, ये पूरा इसका फब असु आहदकुम बेवरिकिकुम हाजिहि इलल मदीनती, इसका मतलब हुआ कि फब असु, अब तुम भेजो, आहदकुम अपने में से एक, बिवरिकिकुम बिवरिकिकुम चांदी के सिक्के के साथ, तुम्हारे तुम्हारे चांदी के सिक्के के साथ, इलल मदीनती शहर की तरफ, इस हाजिहि भी है ना, तो क्या होगा देखें जी सर, अगर आप भी वरीकी कुम हादी ही देखें ना, तो उसमें चार लेटर्स हैं, बा वरीकी कुम और हादी, यानी क्या, वरीकी कुम पहले इसका कर ले, तुम्हारा चांदी का सिक्का, हादी ही ये, तो तुम्हारा ये चांदी का सिक्का या तुम्हारी ये चांदी, बा के साथ, ठीक है, उन्होंने क्या कहा, तुम भेजो, अहदकुम तुम में से कोई एक, तुम्हारे इस चांदी के सिक्के के साथ, इलल मदीना भी शहर की तरफ, ठीक हो गया जी। अच्छा, ये पूरा जो है फेल अपने फाइल मफूल और मुतालिकान के साथ मिल गए, ये जुमला फेलिया है, ठीक है जी, लाम हल्ला कह दीजिए, बात शुरू हो रही है, ठीक है जी, जुमला आगे चलिए। अगेन सर आगे है, फल यंजुर अय्युहा अज़का तआमा, फल फा जो है सर इसमें अच्छा, ठीक है, आतिफा है ना, आगे अच्छा सर, आगे सर यंजुर जो है लाम है इसमें सर, लामे आमर है, लामे आमर है, और ये कैसे पता चला ये लामे कहीं नहीं, आगे मुदारे आया है सर और वो उसने उसको खफीफ कर दिया, खफीफ कर दिया, सब लिख, ठीक है, खफ कर दिया सैयदी, यानी इसने हाँ जी अखफ कर दिया है कि देखें, इसमें जो है बहुत आसान सी बात है कि यम गुरु है ना, नवारा यम गुरु बाब नून से, तो नून वा और रा, नवारा यम गुरु, अगर ये लामे कई होता ना तो फिर ये यम गुर नहीं होता, यम गुरा होता, ठीक है जी, क्योंकि नसब देता है लामे कई, अभी हमने नसब देता जी, ये लामे अमर है और लामे अमर जो है ये जज़्म कर देता, सही है जी, तो ये लामे अमर हो गया, ठीक है जी, ये मदारे, फेले मदारे वाहिद मुजक्कर गायब, सही है, इसको हम मजूम कह देते हैं, बस सबब लामे अमर, लामे अमर, ठीक है जी। क्वेश्चन था जी फरकान, ये लाम के ऊपर जज़्म क्यों है? हाँ, लाम के ऊपर जज़्म क्यों है, ये क्वेश्चन है, देखें हमने ये पढ़ा था, आपको याद होगा, इसी को आगे लेके चलते हैं, यहाँ से आपको समझ आ जाएगा इंशाल्लाह, देखें यन वोरो, ठीक है, यम वोरू जो है इस पे जब लाम अमर आएगा, ठीक है जी, तो ये लाम क्या कसरा के साथ होता है, ठीक है, तो इसको कर देगा लियन वो, ठीक है, और अगर इस पे लाम कई आएगा तो इसको कर देगा लियन गोरा, ठीक है, अगर ये लाम कई होगा तो। फिर हमने ये पढ़ा था कि जो लामे अमर होता है ना, अगर इससे पहले फा या वाव आ जाए तो ये सुकून हो जाता है, जबकि जो लामे कई है वो कसरा के साथ ही रहता है, याद है आपको, ये हमने पढ़ा था फरकान, भूल गया था, अच्छा, ये तो ये लामे अमर हो गया, तो याद तो आ गया ना जी,
आ गया, असल चीज याद आ गया। ठीक है जी, तो लामे अमर जो है ना जब पीछे से मिलता है तो सुकून ले लेता है। ठीक है जी, आगे चलिए। ओके आगे सर, अयोहा का अयोहा जो है मुदाफ है सर। अच्छा यहाँ पे दूसरे पार्टिसिपेंट्स की बेनिफिट के लिए लियम वोर यानी फल लियम वोर उसका तर्जुमा कर दीजिए, और लामे अमर करता क्या ये भी हमें याद दिला दीजिए। अच्छा सर, ये सर मजलूम कर देता है लामे अमर, पस उसे चाहिए के फल यंजुर, हमने सर ये आयत की थी फल यंजुर इंसान मिम्मा खुलक सूरह के, तो पस इंसान को चाहिए के सही, तो पर तो यानी उसको चाहिए के, यानी ये लामे हमारे आप चूंकि ये गायब के लिए दिया जा रहा है, यानी अहदकुम जो भी तुम में से जाएगा तो वो उसको चाहिए के, यानी क्योंकि अब गायब के लिए बात हो रही है उसको चाहिए के क्या करे, आगे चलिए, कि वो देखे। ठीक है, उसको चाहिए कि वो देखे, यम बोल के वो देखे, क्या देखे, आगे चलिए। अयोहा अजका, अयोहा मुदाफ और अजका मुदाफ एले फाइल बन जाएगा फिर से। नहीं अयु अलग वर्ड है, अयुन अलग वर्ड है, हा अलग वर्ड है। हाँ अयुन कहाँ पढ़ा था हमने सर, तो अभी पढ़ा था, मुझे माजर चाहता हूँ याद नहीं आ रहा, अभी पढ़ा आपने अभी लेक्चर में बताया भी था, इस्तफाम में पढ़ा अयुन जो है इस्तफाम। ठीक है जी, अयु वो इसमें इस्तफाम वाहिद इस्तफाम है, इसमें इस्तफाम है जो मुअर्रब होता है यानी अयुन अयन अयिन हो जाता है, वरना सब के सब मबनी है बाकी सब जितने भी है। ठीक है, और इसके बारे में एक और खास बात यह है कि ये जब आता है तो मुदाफ बन गया। ठीक है जी, और यहाँ पे ये मुदाफ बना है अयुन, तो इसलिए उसकी अराब हल्की हो गई है, अयु हो गया और हा उसका मुदाफिल हो गया जी सर। ठीक है, तो अयुहा अब आप इसको अयुहा को मुब्तदा बना दे। ठीक है, आगे चलिए। अज का अगेन इसमें तब्दील है सर। ठीक है, जिया जा का पर वाव मादा हो गया। ठीक हो गया, जका वास से जका, हाँ जा काफ और वाव मादा हो गया, तो इसको आप बोल रहे हैं इसमें तब्दील, तो अफ आलू के वजन पे डाल दें, तब्दील है तो ठीक है जी, अफ आलू के वजन पे जब आएगा तो अजकावा और तब्दीली हो जाएगी इसमें, तो अजका सही थी, तो इसमें तब्दील हो गया ये भी, और ये इसमें तब्दील क्या बन जाएगा, मुब्तदा के लिए खबर, खबर बन जाएगी सही है। ठीक है, तो अब ये मुब्तदा और खबर मिलके क्या बनेंगे जुमला इस्मिया होकर, ये सर जुमला इस्मिया होकर ये यंजुरु के लिए मफूल बन जाएंगे सर। बिल्कुल सही है, मफूल हो जाएंगे। ठीक है, आगे चलिए। तामन सर, ये इसको क्या बनाएंगे सर, ये मैंने नहीं बनाया सर, काम है। हाँ देखें, अब यहाँ तक अगर तर्जुमा करते हैं ना फल यंग वो, तो उसको चाहिए कि वो देखे अयुहा कौन सा उसमें से अजका सबसे ज्यादा पाक है। ठीक है, सबसे ज्यादा पाक साफ है, सबसे ज्यादा प्योर है। अब यहाँ पे जो है ना इबहाम आ रहा है यहाँ तक, सही है ना, कि क्या चीज, ठीक, तो उस इबहाम को दूर करने के लिए तामन खाना, तो ये क्या बनेगा, इसको सर हम इबहाम को दूर करने की तमीज, तमीज तमीज बिल्कुल सर, तमीज। ठीक है, तो तमीज हो गया, हालत है नसब में होगा। ठीक है जी, आगे चलिए। आगे सर है फल यातिकुम बिरिस्किम मिनहु वल यतलत्तफ वला युशइरन बिकुम अहदा वाला युशइरन वाला। अच्छा, इसमें जो है ना देखें, अब फल यंजुर सही, यहाँ से एक जुमला है यल फल यंजुर अयुहा अस्का तआमन, सही है, फिर उसी तरह फिर लामे अमर के साथ फल यातिकुम बिरिज़्किम मिन, पीछे आप सही है जी, का जो है आप गर्दान बताएं कि अस्का जो है किसकी गर्दान करें, यंजुर की अस्का, अस्का नहीं, अस्का की अस्का की गर्दान नहीं है, हमने इसको इस पे तब्दील बनाया ना, फेल नहीं बनाया हमने इसको, इसमें तब्दील बनाया हमने इसको, इस्म है ये। ठीक है जी, यानी इसमें तब्दील होता है, जैसे मैंने आपको बताता हूँ मैं मिसाल के तौर पे, जो सुपरलेटिव कंपैरेटिव के लिए, हाँ जी बिल्कुल, जो काफ बा और रा मादा हो अगर, तो आप आलू के वजन पे डालें तो बनता है अकबर। ठीक है जी, अकबर
अकबरू यानी ये कंपैरेटिव सुपरलेटिव के लिए आएगा, इसको कंपैरेटिव के लिए अगर यूज करेंगे तो कंपैरिजन होगा, जैसे आप कहें ज़ैदुन अकबरू मिन महमूदिन, जैद महमूद से बड़ा है, दो भाई हैं, ठीक है जी, तो ये कंपैरेटिव के लिए हो गया। ये सुपरलेटिव के लिए भी होता है, सबसे बड़ा, अल्लाहु अकबरू, अल्लाह सबसे बड़ा, ठीक है जी, तो इसमें तब्दील कंपैरेटिव सुपरलेटिव के लिए यूज होता है। तो यहाँ भी अज़का बिल्कुल इसी के वजन पे है, सबसे ज्यादा पाक, ठीक है, इसीलिए हमने इसको खबर बनाया, फेल नहीं है, ये इस्म है, खबर बनाया, ठीक है जी। तो फलियातिकुम बिरिज़्किन मिन, ये भी बिल्कुल फलियंजुर की तरह एक जुमला है, वलियतलत्तफ़, ये भी बिल्कुल उसी तरह एक जुमला है, और फिर वला युशअरन्ना बिकुम अहदा, ये भी एक जुमला है। तो चार जुमला फेलिया आ रहे हैं हम, ठीक है जी। यानी वो शख्स जो मदीना शहर की तरफ, यानी जो शहर की तरफ जाएगा खाना लेने के लिए चांदी के सिक्के से, तो उसको चार, उसने उस शख्स ने चार बातें कही, चार जुमले हैं। पहला जुमला हो गया फलियंजुर अय्युहा अज़्का तअमन, उसको चाहिए कि वो देखे कि सबसे ज्यादा पाक साफ, सबसे ज्यादा प्योर खाना कौन सा है, ठीक है। तो देखें वो जो ये नौजवान थे, हमने पढ़ा था कि तौहीद पे अल्लाह ताला ने इनको कायम कर दिया था, मुसलमान थे, तो देखें अब खाने की भी उनको फिक्र हुई है, तो ये कह रहे हैं भाई देखना हलाल तय्यब पाक साफ खाना देखना जो सबसे ज्यादा हो, क्योंकि शहर जो है उसमें तो काफिर रहते हैं, तो खाने की भी फिक्र है उनको कि खाना तो होना चाहिए लेकिन तय्यब होना चाहिए, पाक साफ होना चाहिए, ठीक है जी। आगे चलिए, फलियातिकुम जी सर, आगे है सर फल यातिकुम, फा अतफ हो गया सर, लाम अमर आ गया, ठीक है, सेम लाम अमर आ गया, आता याति फेल आ गया सर, फेल फेल मदारे आ गया, आता याति, आता याति याति उसे, याति उसे, क्योंकि इस पे लाम अमर आ गया तो याति हो गया, ठीक है, मज़ूम याति, मज़ूम हो गया, मफूल कुम आ गया, साथ अटैच मदारे मज़ूम, बस जो है लाम अमर भी हो गया, ठीक है, तो जुमला फेलिया। अच्छा आगे कंटिन्यू कर लीजिए, आगे चलिए, बिरिज़्किन, बिरिज़्किन बा हरफे जारा हो गया, रिज़्किन मजरूर हो गया, रिज़्किन से, ठीक है, मुताल्लिक मिन्हू भी, मिन्हू भी मुताल्लिक हो गया सर, जार मजरूर होके, ठीक है। तो फेले अमर अपने मफ़ऊल बिही और अपने मुताल्लिकान के साथ मिलकर जुमला फेलिया हो गया, ये और ये मातूफ हो गया, मातूफ इससे पहले वाले जुमले पे, जी सर, ठीक है। तो क्या तर्जुमा बना, फलियातिकुम बिरिज़्किन, फलियातिकुम बिरिज़्किन मिन्हू, इसका हो गया सर, फिर चाहिए कि वो तुम्हारे पास आए, लायक बिरिज़्किन कुछ खाना, मिन्हू उसमें से, हाँ देखिये यातिकुम जो है ना, यानी अगर आप इसको अच्छा या तो ये आने के तर्जुमे में होता है, ठीक है जी, आना अच्छा या वो आया या वो आएगा या वो आता है, okay? लेकिन हमने ये भी पढ़ा है कि फेल जो है उसके साथ कुछ प्रपोजिशन इस्तेमाल हो तो उसका माना चेंज हो जाता है, ठीक है, तो या ती जो है अच्छा या ती, उसके साथ बाकी प्रपोजिशन आगे इस्तेमाल हो जाएगी तो फिर अब आना नहीं होगा बल्कि लाना तर्जुमा होगा, ठीक है जी। तो इसलिए फिर यहाँ पे तर्जुमा उस बाकी प्रपोजिशन के साथ जो उसके आगे इस्तेमाल हुई है, बिरिज़्किन बाकी प्रपोजिशन, इसकी वजह से इसका तर्जुमा हो गया, उसे चाहिए कि वो तुम्हारे पास लाए, क्या लाए, बिरिज़्किन खाने में से, मिन्हू, हाँ जी, कुछ उस खाने में, सही है जी, उस खाने में से कुछ, मिन उसमें से, यानी कौन सा वाला, वो जो सबसे ज्यादा पाक खाना है ना उसमें से, ठीक है जी, चले आगे चले, वलयतलत्तफ वला युशइरन बिकुम अहदा, सही, तो वलयतलत्तफ एक पूरा जुमला फेल गया, इसको कर लीजिए पहले, जी सर, हर्फ अतफ अगेन लाम, लाम अमर आया सर इसमें, और आगे फेल आ रहा है, फेल मदारे वाहिद मुदक्कर गायब मजूम बसबब लाम अमर, और इसका मादा है सर लाम तो फा, लाम बाब यहाँ से शुरू हो रहा है, सही है, लाम तो फा, ठीक है, हाँ बाब तफाउल से आया था, तफाउल, तफाउल, तलत तफा या तलत तफु, या तलत तफु, ठीक है,
अच्छा इसमें इसमें बाब तफाउल नहीं, तफाउल। यस सर आयन पे तजदीद है सर, तफाउल करेक्ट। ठीक है बाब तफाउल से है तो हो गया। हाँ होशियारी से काम करना, तलतफुन यानी मजदर इसका काम। अच्छा हाँ जी, इसका तरीके से इसका जो माना है ना, असल लफ्जी मायना अगर कर लीजिए तो लफ्जी मायना होता है बारीक बीनी से काम करना। ठीक है जी। हाँ ठीक है सर, नरमी से भी सर, नरमी से भी। हाँ ठीक है जी, बारीक बीनी से। तो इसीलिए जब हम अल्लाह ताला की अस्मा और सिफात के बाब में पढ़ते हैं लतीफ तो बारीक बीन, ठीक है जी, तो उसी से है, उसी मादे से है। तो बारीक बीनी से काम लेना, तो बारीक बीनी से इंसान जब काम लेता है तो नरमी से भी काम लेता है। ठीक है जी। और इसमें मुहताज होने का मफहूम भी आ जाता है। ठीक हो गया जी। तो बारीक बीनी से काम लेना, नरमी से काम लेना, मुहताज हो जाना, केयरफुल होना। ठीक है जी। तो ये हो गया, फिर से लाम अमर हो गया, और ये फेल मुदारे वाहिद मुज़क्कर गायब मज़ूम बसबब लामे अमर। ठीक है। और ये पूरा जुमला फेलिया हो गया, ये भी पिछले वाले पहले जुमला फेलिया पे फलियमजुर पे मातूफ हो गया। तो ये मातूफ अव्वल एक जुमला, मातूफ सानी दूसरा जुमला। ठीक है जी। हाँ जी, वल या तलतफ इसका तर्जुमा तो हमने डिस्कस कर लिया, और उसे चाहिए कि वो नरमी से मुहताज होकर बारीक बीनी से काम ले। क्यों? क्योंकि वो तो यही समझ रहे हैं कि अभी उसी जमाने में उठ गए हैं, वो एक दिन या उससे कुछ कम में, अब बाहर तो कुफार हैं। ठीक है जी। तो अब जो भी जाएगा उसे मुहताज रहना चाहिए कि उसे पहचान ना लें, और अगर उसे पहचान लिया गया तो क्या होगा। ठीक है जी। हाँ जी, मतलब उन्होंने आगे ये भी कहा, आगे वाला जुमला कीजिए। वला युशअरन बिकुम अहदा। हाँ जी। वाव इसमें अत्फ हो गया सर। ठीक है, फिर अत्फ आ गया। ला नफी हो गया सर, ला नफी। युशअरन फेल मुदारे वाहिद मुज़क्कर गायब, इसका मादा है शीन ऐन रा। सही है। और बाबे फाल से आया है सर अशअरा युशअरु। इसमें सर नून सकीला का इस्तेमाल हुआ है ताकीद के लिए। यस, अशअरा युशअरु। ठीक है। अब युशअरु पे नून सकीला लिखा है ताकीद के लिए। युशअरन्ना, युशअरु हो गया ना। हाँ, तो युशअरु पे जब लामे सॉरी नून आएगा नून सकीला ताकीद के लिए तजदीद के साथ, तो अब ये पहला सीगा है ना, तो युशअरुन्ना जो है ये नहीं बनेगा। ये जो लाम कलमे का पेश होता है इसको जबर से तब्दील कर दिया जाता है पहले सीगा में, युशअरन्ना। ठीक है जी। तब ये पहला सीगा बनता है। अगर इसको दम्मा रह दिया तो फिर ये तीसरा सीगा बन जाएगा दम्मा का। यहाँ पे पहला सीगा है तो इसलिए ये तब्दील हो गया और फतहा हो गई युशअरन्ना। ठीक है जी। ताकीद के साथ तो लाम जो है ये हो गया, और लाए नफी और फेले मुदारे वाहिद मुज़क्कर गायब। यस, फेले मुदारे वाहिद मुज़क्कर गायब। ठीक है जी। आगे चलिए। बिकुम जार और मजरूर, बाहर पे जा रहा कुम मजरूर। ठीक है। मुतालिक फेल आहदा, आगे उसकी वो आ गया मंसूब मफूल आ गया। मफूल पे। ठीक है जी। तो फेल अपने मुतालिक और मफूल फाइल, फेल फाइल मुतालिक और मफूल बन के जुमला फेलिया हो गया, और ये भी मातूफ हो गया, ये मातूफ थालिस हो गया, थर्ड मातूफ। ठीक है जी। वला युशअरन्ना बिकुम अहदा। हाँ जी। और वो हरगिज ना बताए, वला युशअरन्ना, और वो हरगिज ना बताए, ताकीद आ गई सर उसमें, बिकुम तुम्हारे बारे में, अहदा किसी को। हाँ जी, हरगिज ना खबरदार कर, खबर दे, हरगिज ना शऊर दे, हरगिज ना बताए तुम्हारे बारे में अहदा किसी एक को भी। ठीक है जी। तो अब हम इस तवील आयत पर अल्हम्दुलिल्लाह हमने मुकम्मल किया। अब वो जो है वो कह रहा है कि वो मदीना शहर की तरफ जाए, जो सबसे पाक साफ खाना उसे देखे चाहिए, उसे हमारे पास लेकर आए खाने के लिए, और उसे चाहिए कि नरमी करे, बारीक बीनी करे, और हरगिज ना जाहिर करे तुम में से किस तुम तो तुमको किसी एक पर भी। ठीक है जी। यानी हरगिज ये ना बताए कि
हम कहाँ छुपे हैं या हम कौन लोग हैं ये जाहिर ना करे, क्योंकि अगर उसने ऐसा किया तो क्या होगा, ये अगली आयत मुबारका में है। चलिए जनाब अगली आयत मुबारका की तरफ चलते हैं, गारमेंट्स की एक साइड ले लीजिए। छोटी आयत है, उसको अभी करते हैं इंशाल्लाह। अच्छा अब कोई और साथी जो है तावीज जज़ाकर मुआफ़ खैर, कोई और साथी जो है कर सकते हैं, छोटी आयत है। बहुत शुक्रिया सर, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, मैंने बताओ इंशाल्लाह। एक मिनट मुझे थोड़ा सा टाइम मिल गया, इंशाल्लाह लिख लेते हैं। जी मैम सर, इन्ना हूँ जो है, इन्ना जो है वो हरफ ताकीद है, मुशब्बब फेल है, ताकीद के लिए आता है, और जब इन्ना आता है तो इसका एक इस्म होता है और इसकी एक खबर होती है, यानी इस्म इन्ना और खबर इन्ना। तो हम जो है मुतसिल जो जमीर है वो इसका इस्म है इन्ना का। सही है। आगे इन जो है ये हरफ शर्त है, और इन जब आता है तो एक शर्त होता है और उसके बाद एक जवाब शर्त आता है। तो यज़हरू जो सर ये है फेल मुदारे जमा मुज़क्कर गायब, इसका मादा है ज़ा हा और रा, बाब फा से है यज़हरू, यज़हरू से ये जमा का सीगा बनेगा यज़हरूना, लेकिन क्योंकि इन शर्तिया है, इन शर्तिया जो है फेल मुदारे पे जब आता है तो वो उसको अखफ कर देता है। ठीक है, तो यब हरूना से यब हरू हो गया, तो ये हुआ मुदारे जमा मुदक्कर गायब, अखफ बसबब, ठीक है, मज़ूम या अखफ कह दीजिए, दोनों चीजें कह सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है, मज़ूम बसबब इन शर्तिया। ठीक है, आगे चलिए। अलैकुम ये जार मजरूर होकर मुतालिक फेल यज़हरू हो जाएंगे। ठीक है, जार और मजरूर होकर मुतालिक यज़हरू हो गए, और फेल अपने फाइल और मुतालिक से मिलकर ये शर्त जवाबी यानी शर्त बन जाएंगे ये। ठीक है, इसको जुमला शर्तिया कह सकते हैं, जुमला शर्तिया जी। आगे है यर्जुमूकुम, यर्जुमूकुम इसका जो रूट लेटर है वो है रॉ जीम और मीम, ठीक है, और बाब नून से आएगा ये। सही है, रजमा यर्जमू, यर्जुमू से जमा का सीगा बनेगा यर्जुमूना। सही, तो ये भी क्योंकि जुमला शर्तिया है तो इस फेले मुदार ये फेले मुदार भी अखफ हो जाएगा यज़हरू की तरह। सही है, तो इसमें देखिए दो बातें, आसान सी बात ये है कि इनके बाद एक जुमले में जितने मुदारे आते हैं ना सब मंजूम होते हैं, सब अखफ होते हैं, ठीक है, और जो बात है वो ये है कि इनके बाद जो जुमला शर्तिया होता है और जो जवाब शर्त होता है इनका असर दोनों पे होता है। ठीक है जी, यानी अगर जुमला शर्तिया में भी मुदारे हो उसको भी
मज़ूम कर देता है, अख़फ़ कर देता है, अगर जवाब शर्त में उसको भी मज़ूम कर देता है, ठीक है जी। तो इसीलिए उसने जवाब शर्त, अब जो आगे आ रहा है यहाँ पे फा नहीं आए, देखिए जवाब शर्त के लिए मुदारे है, मुदारे का मुदारे तो जरूरी नहीं है कि फा आए जब मुदारे से जवाब शर्त शुरू होता है, तो इसलिए फा नहीं है। वाकया की जवाब शर्त डायरेक्ट है यार जुमूकुम, ठीक है जी। तो चूंकि जवाब शर्त है तो इनका असर इस पे भी है, इस मुदारे पे भी है, तो ये भी मुदारे मज़ूम बसबब इन है, यानी जवाब शर्त है इसलिए, ठीक है जी। और कुम उसका मफूल भी, हाँ ठीक है। अच्छा आगे से ज्वाइन कर दीजिए पहले जी। तो यार जो मुकुम जो है ये जवाब शर्त हो गया पिछले वाले जुमला शर्तिया के लिए, हाँ आगे भी चल रहा है, अभी जवाब शर्त जारी है, ठीक है। आओ जो है ये अतफ है जो कि इख्तियार देने और शक के लिए आता है, युईदुकुम किसके लिए आता है, आओ ये सर ये इख्तियार देने के लिए या अगर शक का इजहार करना उसके लिए इस्तेमाल होता है इसका, है अतफ ही है। हाँ लेकिन यहाँ पे कोई शक वाली बात तो नहीं है, बेसिकली आओ जो है ना ये हम जिसको कहते हैं ना इंग्लिश में और या उर्दू में या, ठीक है जी, उसके लिए इस्तेमाल होता है, तो आतफ है बस, आतफ। आगे आगे चलिए। युईदू जो है ये भी जमा का सिगरा है, आयन वाओ और दाल इसका रूट लेटर है, बाबे इफाल से है, ठीक है। आवदा यो वेदू और इस पे अजवफ का जब हम कायदा लगाएंगे तो आदा युईदू, तो इसमें होता यह है कि जो हरूफ इल्लत पे जो हरकत होती है वो पीछे ट्रांसफर हो जाती है और जो हरकत होती है उसका मवाफिक लफ्ज जो है वो उसकी जगह आ जाता है, तो जेर था तो इसलिए या आ गया युईदू, माशाल्लाह युईदू, और इसका जमा का होगा युईदूना, तो यहाँ पे भी ये अख़फ़ हुआ हुआ है यानी जज़्म हुआ हुआ है बसबब हर्फ़ शर्त इन। अच्छा जरा ऐसी बाब फ़ाइल आया है तो ऐसी दोहरा देते हैं कुछ पार्टिसिपेंट्स की बेनिफिट के लिए, अगर आवादा जो है ये सलासी से आता तो आवादा क्या होता था, जैसे आदा आदा या उदू, इसका मतलब होता है पलटना, ठीक है जी, पलटना, तो पलटना जो है फेले लाजिम है। अब यहाँ पे क्या है पलटा देना, तो फेले मुतादी बनाने के लिए उसको वाबे फाल में डाला गया, तो आवादा युईदू से आ, ठीक है जी, आवादा युईदू, तो ये क्या हो गया ये मुतादी बन गया, सही है जी। अब इसका आगे मफूल आ सकता है, चले जी। युईदू जो है ये कौन सा सीखा है, ये सर फेल मुदारे जमा मुजक्कर गाइब, सही है जी। यार जुमू की तरह बिल्कुल युईदू भी, वैसे ये भी युईदू ना ही था, हाँ जी, ये भी अख़फ़ है मज़ूम है बिल्कुल जैसे यरजुमू है जवाब शर्त होने की वजह, चूंकि आतफ है तो ये भी सेम मुदारे मज़ूम है, ठीक है जी। कुम इसका मफ़ूल भी ही है जैसे यरजुमू में था, बिल्कुल सेम, ठीक है। तो ये हो गया मातूफ, यरजुमू हो गया मातूफ़ुन अलैह, और मातूफ और अतफ मिल के क्या बनाएंगे, अभी सर ये आगे मुतालिक भी आ रहे हैं, हाँ बिल्कुल, ये युईदु कुम का फी ये मुतालिक है, ठीक है, इसको कर लीजिए। हर्फे फी हर्फे जार है, मिल्लतहिम जो है ये मिल्लती, इस पे अलिफ लाम भी दाखिल नहीं है और इस पे इसकी आराब भी हल्की है, तो ये मुदाफ बनेगा, मिल्लतहिम मुदाफ मुदाफ इलैह का कॉम्बिनेशन है और ये मजरूर हो जाएगा हर्फे जार फी के लिए, ठीक है, और जार अपने मजरूर से मिलकर मुतालिक फेल युईदु के हो जाएगा, फेल युईदु, माशाल्लाह एक्सीलेंट, ठीक है जी। तो दो जुमला फेलिया मातूफ अतफ मिलकर ये फिर जवाब है, वो क्या बनेंगे जवाब है, ठीक। यहां तक तर्जुमा करें सर इसका, बिल्कुल या कंप्लीट करें, कम तर्जुमा कीजिए। बेशक वो अगर मुतला हो गए तुम पर वो संसार कर देंगे तुम्हें, या वो लौटा ले जाएंगे तुम्हें अपनी मिल्लत। सही। अच्छा अब हमने इन्ना हुम से शुरू किया था, तो अब इसका हुम जो हमने क्या कहा था ये हो गया इस्मो इन्ना, इस्मो इन्ना, अब बाकी जो है ये खबरो इन्ना हो जाएंगे इसकी, ठीक है। आगे जो पूरा ये शर्त और जवाब शर्त मिला के खबरो इन्ना हो जाएंगे, ठीक है। आगे चलिए।
वलन तुफलेहू इज़ा नबदा, वाओ अतफ है, लन जो है ये नफी के लिए इस्तेमाल होता है, और ये आगे जो जुमला फेल मुदारे आ रहा है उसको मुस्तकबिल से खास कर देता है और उसको नसब में ले जाता है। ठीक है, तुफलेहू इसका रूट लेटर है फा लाम और हा, बाबे इफ़ाल से है अफलहा युफलेहू, युफलेहू से तुफलेहू और तुफलेहूना जमा का सीगा बन जाएगा। सही, तुफलेहूना। ठीक है, तो लन जो है ये क्या करता है, नसब देता है, तो तुफलेहूना से क्या हो गया, तुफलेहू, क्योंकि नून ड्रॉप हो जाएगा। नून, ठीक है जी, तो इसको हम क्या देते हैं, मुदारे जमा मुज़क्कर हाजिर, ठीक है जी, मंसूब या खफीफ बा सबब लन, और इसका जो फाइल है वो अंतुम इसके अंदर मौजूद है। ठीक है जी, तुफलिहू तुम सब फला पाओगे, लन तुफलिहू तुम सब हरगिज फला नहीं पाओगे। ठीक है जी, आगे जी, आगे है इजन। इजन जो है ये हर्फ जवाब है। ठीक है, हमने अभी पिछले भी पिछली क्लास में पढ़ा सूरतुल काफ में, इसको हम हर्फ जवाब कहते हैं। ठीक है, और अबदन जो है ये जरफ जमान है, तो यहाँ पे ये मफूल मफूल फी ही बनेगा फेल तुफलेहू के लिए। ठीक है, जरफ जमान है, मफूल फी ही बनेगा। अबदन जो है वो क्या होता है, जमाने में होता है कि कभी नहीं, यानी किसी जमाने में नहीं, तो जमाने में आता है, जमाने के माना में, तो जरफ जमान होगा। ठीक है, आप इसको मफूल फी ही भी कह सकते हैं। फेल अपने फाइल और मफूल फी से मफूल फी के साथ मिलके जुमला फेलिया हो गया लन के साथ नफी। वलन तुफलिहू इदन अबदा, और सर ये मातूफ होगा पीछे अतफ हमने लिया, बिल्कुल होगा मातूफ, बिल्कुल उसी से है। तो तर्जुमा कीजिए, क्या तर्जुमा होगा, और हरगिज नहीं तुम फला पाओगे तब कभी भी। यानी उन्होंने ये कहा कि अब आखिरत की जो कामयाबी के लिए उन्होंने जो ये पूरी मशक्क़त उठाई थी, यानी अपना घर बार घर वाले सब छोड़कर ये गार में आके पना ले ली थी, तो अगर ऐसा हुआ कि उनको पहचान लिया और उनको पकड़ लिया शहर वालों ने जो काफिर थे, काफिर हैं, तो क्या करेंगे, या तो उनको संसार कर देंगे या फिर उनको उनके पुराने यानी जो उनका कुफर वाला दीन है उसमें लौटा देंगे, जो उनके कौम का कुफर का दीन है शिर्क वाला। और अगर ऐसा हो गया, यानी अगर उन्होंने उनको बल्टा दिया, तो फिर कभी कभी भी वो फला नहीं पाएंगे, ना दीन के रहेंगे ना दुनिया के रहेंगे। तो इसलिए उन्होंने नसीहत की थी उसने उस शख्स ने उनमें से कि भाई जो भी जाएगा खाना लेने वो एहतियात वाला मामला करे, एहतियात बरते, वरना बहुत नुकसान हो सकता है। ठीक है जनाब, तो यहाँ से जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पेज भी मुकम्मल हो गया है। अब वकदालिका अतना अलैहिम, तो अब जो है अल्लाह ताला ने आगे फरमाया कि हमने उन पर लोगों को मुतला कर दिया। क्या मामला हुआ कि वो बाजार जब पहुंचे और वो चांदी का सिक्का दिया, तो वहां तो सब बदल चुका था 309 साल बाद। लोगों ने तो देखा, वो सिक्का देख के परेशान हो गए कि भाई ये कौन है, ये कहाँ से सिक्का लाए। तो फिर अल्लाह ताला ने लोगों को उन पर मुतला कर दिया। तो अब हम इंशाल्लाह अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे यहाँ से। ये हमारी स्लाइड नंबर 3 हो गई। बारक अल्लाह फीकुम, जज़ाकुम अल्लाह खैरन। किसी साथी का कोई सवाल है या कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो कर लीजिए, फिर इंशाल्लाह हम अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। कल से इंशाल्लाह हमारा नया बैच की इंट्रोडक्टरी क्लास भी जो है वो शुरू हो रही है। कल शाम में इंशाल्लाह 5 बजे इंट्रोडक्टरी क्लास है। तो हम सिर्फ इंट्रोडक्शन करते हैं अपने कोर्स का। इंशाल्लाह आने वाले हफ्ते में जो है वो नया बैच भी शुरू हो जाएगा। तो आप जो है वो अपने दोस्तों घर वालों किसी को ये चाहते हैं कि वो बेसिक कोर्स को अटेंड करें, तो उनको ज़रूर बताइएगा नए कोर्स के बारे में, जो इंशाल्लाह कल से इंट्रोडक्टरी क्लास हमारी شروع ہو رہی ہے جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والله اعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته